शान्तिरन्तरिक्षज्ञे शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिः। ये भूमि शांतिपूर्ण रहे, आकाश व स्वर्ग शांतिपूर्ण रहें, सभी दिशाएं शांतिपूर्ण रहें, अग्नि, सूर्य, चंद्रमा एवं सितारे शांतिपूर्ण रहें, जल एवं पेड़ पौधे शांतिपूर्ण रहें, पशु पक्षी शांतिपूर्ण रहें, सभी जगह शांतिपूर्ण वातावरण रहे। शताब्दियों से भारतीय संस्कृति में 5 प्रमुख मौलिक तत्वों को विशेष प्रधानता दी गई है। मानव जाति के अस्तित्व के लिए ये पंच तत्व अनिवार्य हैं। पृथ्वी, आकाश, अग्नि, जल और वायु, जिन 5 तत्वों से हमारा जीवन पल्लवित होता है, वही तत्व पर्यावरण के संरक्षण में और प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने में भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। जैसे जैसे औद्योगिक विकास ने अपने चरण फैलाने शुरू किए, जल और वायु में प्रदूषण बढ़ने लगा और उसी के साथ पर्यावरण को दुरुस्त व स्वच्छ रखने के लिए समयानुकूल कदम उठाने पड़े। पर्यावरण बचाए रखने के लिए नई तकनीकों और नए साधनों को अपनाने की जरूरत भी महसूस हुई। ये जरूरी भी है ताकि आने वाली पीढ़ी स्वच्छ वातावरण व परिवेश में सांस ले सके और उन्हें स्वस्थ पर्यावरण का उपहार मिले। चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड (CPCL), पहले मद्रास रिफाइनरीज लिमिटेड, दक्षिण भारत की एक प्रमुख रिफाइनरी है जिसने आदर्श मिसाल कायम की है और विभिन्न पर्यावरण नियंत्रण उपायों से वातावरण के संतुलन को बनाए रखने में सतत जागरूकता निभाई है। CPCL पेट्रोलियम एवं पेट्रोकेमिकल उत्पादों की रिफाइनिंग एवं विपणन के व्यवसायों में प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण एवं प्रजनित अवशेष को कम करके एवं सुरक्षित पर्यावरणीय निपटान के अभ्यासों का पालन कर पर्यावरण संरक्षणों को सुनिश्चित करने के लिए वचनबद्ध है। CPCL का लक्ष्य विश्वास की प्रतिष्ठा बनाए रखना एवं समुदाय के प्रति उत्तरदायी रहना एवं प्रकृति के सामंजस्य में निरंतर कार्य करना। CPCL चेन्नई के पास मणली रिफाइनरी में प्रतिवर्ष 6.5 मिलियन मेट्रिक टन और नागपट्टिनम में पनंगुड़ी पर कावेरी बेसिन रिफाइनरी में 0.5 MMTPA कच्चे तेल का शुद्धिकरण किया जाता है। CPCL स्थापना के बाद से ही सुयोजनाबद्ध तरीके से कई कार्यक्रम बनाती रही है और कई स्तरों व मोर्चों पर न्यूनतम राष्ट्रीय मानकों के अनुसार प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए अनेकानेक पर्यावरण संबंधी योजनाओं को लागू करती रही है। CPCL में बहिर्स्राव उपचारित संयंत्रों की श्रेणी को बढ़ाया गया है और उपचारित जल प्रवाह IS 2490 तथा MINS के मानकों के स्तर के अनुसार है। उपचारित जल प्रवाह की अधिकांश मात्रा हरियाली भरे क्षेत्रों के विकास, अग्निशमन कार्य तथा रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स में ही अन्य प्रयोगों के लिए प्रयुक्त की जाती है। संदूषित जल प्रवाह में धातु संबंधी भारी प्रदूषण को कम करने के लिए CPCL ने एक धातु शोधन कार्यक्रम भी बनाया है, जिसके परिणाम स्वरूप जहां कामकाज में आने वाले खतरे कम हुए हैं, वहीं प्रारंभिक स्तरों पर ही धातु प्रदूषणों में भी न्यूनता हासिल हुई है। CPCL ने शहर की गटरों के जल शुद्धिकरण व संशोधन पर 24 करोड़ रुपए व्यय किए हैं। जल का संशोधन तृतीय उपचार प्रक्रिया के बाद झिल्ली कणों को हटाया जाता है। इस तरह से साफ किया गया जल रिफाइनरी की 40% जल आवश्यकता की पूर्ति में काम आता है। इससे रसायन खपत में भी भारी बचत होती है।
और मुख्य पावर प्लांट प्रवाह नालिकाओं में संदूषित प्रवाह के बनने व बहने में भी कमी होती है। ये एकमात्र परियोजना अप्रत्यक्ष रूप से मेट्रो जल के स्रोत की बचत करती है, जिसका उपयोग नगर जन समुदाय द्वारा करने के लिए अपवर्तन किया गया है और पर्यावरण में अनुपचार सीवेज के व्ययन के प्रभाव में रक्षा करता है। सीपीसीएल वायु प्रदूषण को कम करने के लिए 2 मोर्चों पर कार्यरत है। पहले तो अपने खुद के संयंत्र के मार्फत और उसी के साथ पेट्रोल व डीजल प्रयोग करने वाले वाहनों पर नियंत्रण के जरिए। अपने संयंत्र में सीपीसीएल ने LSHS ईंधन का इस्तेमाल शुरू किया है, जो कि उच्च गंधक युक्त पहले इस्तेमाल किए जाने वाले ईंधन के मुकाबले में कम प्रदूषण फैलाता है। सीपीसीएल में एक गंधक समुत्थान इकाई को लगाया गया है, जिससे सल्फर डाइऑक्साइड उत्सर्जन की मात्रा में कमी होती है। वायु प्रदूषण में न्यूनता लाने के प्रयासों में सीपीसीएल ने 4 करोड़ रुपए की लागत वाली एक फ्लैग गैस रिकवरी यूनिट भी लगाई है। इस इकाई से आंशिक तौर पर ज्वलन पद्धति से होने वाले हाइड्रोकार्बन का आशोधन होता है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय द्वारा की गई सिफारिशों के अनुपालन में सीपीसीएल वाहनों में निष्कासित प्रदूषण को कम करने के लिए अनलेडेड पेट्रोल की आपूर्ति कर रहा है। सीपीसीएल ने डीजल उत्पाद के लिए HSD में सल्फर अंश के वर्तमान 1% स्तर से 0.25% कम करने के लिए 766 करोड़ रुपए की लागत से नए डीजल हाइड्रो डीसल्फराइजेशन इकाई में निवेश किया है। सभी प्रमुख रिफाइनरी चिमनियों में निरंतर चिमनी गैस मॉनिटरिंग इकाइयों को भी स्थापित किया गया है। सभी बॉयलरों और भट्टी हीटर प्रक्रियाओं में निम्न नॉक्स बर्नरों का इस्तेमाल किया जाता है। रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स में निरंतर परिवेशी वायु मॉनिटर और हाई वॉल्यूम सैंपलर्स के माध्यम से परिवेशगत वायु की गुणवत्ता को पहचानने का काम भी जारी रहता है। सीपीसीएल में एक मोबाइल मॉनिटरिंग प्रयोगशाला है, जो प्लांट के आसपास की हवा की बराबर जांच पड़ताल करती रहती है। निकट भविष्य में जैसे सीपीसीएल की क्षमता प्रतिवर्ष 9.5 मिलियन मीट्रिक टन तक बढ़ जाएगी, एक हाइड्रो क्रैकर यूनिट भी लगाई जाएगी। इस इकाई से रिफाइनरी के सभी ईंधन उत्पादों की गुणवत्ता में सुधार होगा तथा सभी वर्तमान और प्रस्तावित रिफाइनरियों में समस्त सल्फर उत्सर्जन को कम किया जाएगा। पर्यावरण संरक्षण की दृष्टि से सीपीसीएल को हरा भरा रखना एक उल्लेखनीय पक्ष है। मणली और पनंगुड़ी पर सीपीसीएल संयंत्रों के आसपास की जगहों को एकदम हरा भरा रखना, हजारों पौधों को रोपित करके सुंदर झाड़ियों से आच्छादित बना के उनका रखरखाव करते हैं। इससे धुएं से भरा वातावरण छंटता है, दुर्घटना की संभावनाएं कम होती हैं तथा वातावरण एकदम स्वास्थ्यवर्धक व मैत्रीपूर्ण बनता है। इसके अलावा वातावरण सुंदर व आकर्षक भी रहता है। सीपीसीएल की मणली रिफाइनरी में एक व्यवसाय स्वास्थ्य सेवा केंद्र है, जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघ ILO के मार्गदर्शन पर बनाया गया है। ये केंद्र व्यावसायिक दवाइयों, व्यावसायिक स्वास्थ्य व विषाक्तता की अवस्था में सहायता उपलब्ध कराता है। ये केंद्र केवल सीपीसीएल के कर्मचारियों व उनके परिवार के सदस्यों की ही नहीं, बल्कि आसपास की औद्योगिक इकाइयों की भी उतनी ही सहायता करता है। सीपीसीएल में स्वास्थ्य सेवा केंद्र ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए संयंत्र के अंदर एवं बाहर ध्वनि स्तरों का भी मॉनिटरण करता है। आपातकालीन विपदाओं से निपटने में माहिर सीपीसीएल ने एक विशाल दुर्घटना बचाव योजना बनाई है, ताकि कच्ची धातु प्रवाह टैंक में आग न लगे, LPG भरते समय सुरक्षा रहे और प्रक्रिया क्षेत्र सुरक्षित निरापद रहे और प्राकृतिक विपदा जैसे बाढ़ से बचाव करने की सदा तैयारी रहे। जिला प्रशासन, फैक्ट्री निरीक्षकों
और मणली एन्नोर के आसपास की औद्योगिक इकाइयों द्वारा बरती जाने वाली सुरक्षाओं के अलावा सीपीसीएल नियमित तौर पर कार्यस्थल पर और कार्यस्थल के आसपास के स्थानों पर बचाव अभ्यासों का प्रशिक्षण कराती है। कोई भी नई परियोजना को कार्यान्वित करने से पहले सीपीसीएल पर्यावरण संगठित मूल्यांकन EIA अध्ययन तथा खतरों संबंधित बृहद अध्ययन भी कराती है। ऐसे अध्ययन प्रीमियर संस्थान जैसे कि राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान नीरी, केंद्रीय चर्म शोध संस्थान CLRI तथा इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड EIL से कराए जाते हैं। CPCL ने पायलट प्लांट अध्ययन की शुरुआत भी की है ताकि उपचारित संदूषित प्रवाह को दोबारा प्रयोग करने से पहले अवशिष्ट जल शून्य डिस्चार्ज स्तर पर रखा जा सके। केंद्रीय नमक व नौवहन रसायन शोध संस्थान सहयोग से CPCL प्रतिकूल रसाकर्षण झिल्लियों के अपचन के बारे में पायलट प्लांट अध्ययन भी करवाती है। CPCL में पर्यावरण को स्वच्छ रखने की हमारी गंभीर चिंता व कोशिशों को हमारे हर काम में देखा परखा जा सकता है। यही कारण है कि हमने कोई भी कसर बाकी नहीं रखी है। CPCL में एक समर्पित भावना वाली पर्यावरण प्रबंधन टीम कार्यरत है जो कि पर्यावरण व प्रदूषण से संबंधित सभी योजनाएं, उनके कार्यान्वयन व नियंत्रण के मामलों की देखरेख करती है। इन बातों में संदूषित प्रवाहों के उपचार वाले संयंत्रों के सुचारू रूप से कार्यान्वयन के लिए तकनीकी सहायता, तृतीय उपचार संयंत्र और RO प्लांट और वायु व जल प्रबंधन, ठोस अवशिष्ट प्रबंधन, वैधानिक निकायों के साथ जनसंपर्क तथा अन्य संबंधित क्रियाकलाप भी शामिल हैं। अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण प्रबंधन पद्धतियों की प्रक्रिया पूर्ण करने में CPCL ने अपनी कावेरी बेसिन रिफाइनरी के लिए ISO 14001 का प्रमाण पत्र भी पाया है। मणली रिफाइनरी में पर्यावरणीय प्रबंधन पद्धति को संभालने में प्राप्त सफलता को मान्यता देते हुए UK के वर्ल्ड एनवायरनमेंट फाउंडेशन द्वारा गोल्डन पीकॉक एनवायरनमेंटल मैनेजमेंट अवार्ड से CPCL को सम्मानित किया गया। आगे देखें तो CPCL ने तमिलनाडु पर्यावरण केंद्रीय बोर्ड तथा आसपास की औद्योगिक इकाइयों के सहयोग से संयुक्त रूप से मणली क्षेत्र धारक शक्ति मूल्यांकन संबंधी अध्ययन किया है, जो अपनी किस्म का भारत का सर्वप्रथम शोध अध्ययन है। इसके अधीन सन 2000 तथा उसके बाद की जरूरतों के अनुसार ये प्रादेशिक स्तर पर पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन के बारे में बनाया गया कार्यक्रम है। इसके अंतर्गत मणली तथा पड़ोसी क्षेत्रों में नए उद्योग लगाने व उद्योग कर्मियों की योजनाओं को स्थापित करने के लिए बहुमूल्य कंप्यूटर आधारित जानकारी व निवेश साधन जुटाए गए हैं। CPCL में हमारी मूलभूत वचनबद्धता है कि पर्यावरण चुस्त दुरुस्त रहे और हम अपने पीछे एक ऐसा संसार बनाए रखें कि आने वाली आगामी पीढ़ी प्रकृति के साथ एक संगत तालमेल बनाकर सुखद वातावरण में सांस ले सके। CPCL, चेन्नई पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, बेहतर कल के लिए पर्यावरण की देखभाल।